Good morning, students. Today we are going to start with the second chapter of the Indian economy, which is 5-year plans. Okay. So, bete, before starting with 5-year plans, the concept of economic planning, their common goals, let me give you a certain briefing about. We have already discussed what was our economy like at the time of independence. Okay. So. We got independence in the year 1947. The economy which we inherited at that time was a shattered economy. Okay, backwards, stagnant, ये words हमने repeatedly use किए हैं first chapter में, first chapter discuss करते हुए. So Indian economy which we inherited at the time of independence, it was backward, it was stagnant. In other words, it was a shattered economy, a damaged economy. Okay. How was the damage done to the country which was once called as Sone Ki Chidiya? Okay. The damage was largely done by the exploitative practices adopted by the Britishers. Okay. So, second thing which led to the shattering of our economy was the partition of our country. So basically, at the time of independence, the economy which we inherited, it was a shattered economy. It was full of miseries, poverty, unemployment. Okay. So we needed to reconstruct this economy. Our leaders, they needed to rebuild our economy. Some of them had given their lives for this country, and some had spent many a years in the jail. Okay, so they had fought for the freedom of their country. So now was the time that they had got their country free from the Britishers. Now was the time to rebuild their economy. So to reconstruct and rebuild the economy, our government, our leaders, our state chose the path of planning. ठीक है, हम अपनी इकोनॉमी को रीबिल्ड करने के लिए, अपनी इकोनॉमी को रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए हमने जो रोड अडॉप्ट किया या रूट अडॉप्ट किया, दैट वॉज द रोल ऑफ प्लानिंग. ठीक है, प्लानिंग का मतलब जो हमारी स्टेट है, स्टेट वर्ड हम यूज करते हैं फॉर द गवर्नमेंट. सो द गवर्नमेंट वुड प्ले अ वाइटल रोल, यू नो, इन द व्हाट टू प्रोड्यूस, हाउ टू प्रोड्यूस, फॉर हू प्रोड्यूस. ये सारे जो हमारी सेंट्रल प्रॉब्लम्स हैं इकोनॉमी की, ये हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स में लास्ट ईयर पढ़ी है. व्हाट टू प्रोड्यूस, हाउ टू प्रोड्यूस, फॉर हूम टू प्रोड्यूस. इन अदर वर्ड्स, in order to decide the level and methods of production, consumption and distribution, the state would play an important role. theek hai, but market forces jo the wo bhi allowed the hamari economy mein. Hum ekdam se economy ko government ke under nahi la sakte the. Democratic economy thi hamari. theek hai, to humne ek sector public sector rakha और दूसरा हमने प्राइवेट सेक्टर भी रहने दिया अपनी इकोनॉमी में, अपनी कंट्री की डेवलपमेंट के लिए. ठीक है, नाउ आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन दैट द रूट व्हिच आवर प्लानर्स और लीडर्स अडॉप्टेड फॉर द डेवलपमेंट ऑफ आवर इकोनॉमी, फॉर रीबिल्डिंग, रिकंस्ट्रक्टिंग आवर इकोनॉमी वॉज इकोनॉमिक प्लानिंग. At that time, बेटे USSR was, we had very friendly relations with USSR. So USSR at that time was a developed economy, and they had followed the path of economic planning, and by following this path, they had become a developed economy. So we followed their footsteps, right? ऐसा होता है ना, हमें लगता है कि इस person ने इस तरह से ये रूट अडॉप्ट करके सक्सेस अटेन किया है, तो हम भी यही रूट अडॉप्ट करके सक्सेस अटेन कर सकते हैं. ये ट्राइड एंड टेस्टेड मेथड है. सो इसीलिए हमने भी इकोनॉमिक प्लानिंग का रास्ता अडॉप्ट किया. नाउ व्हाट इज बेसिकली इकोनॉमिक प्लानिंग?
But economic planning is a technique in which the central planning authority seeks to achieve definite objectives and targets within a specified period of time, keeping in view the country's available resources. So what basically is centrally planned authority? बेटे जब भी हमने प्लानिंग अडॉप्ट करनी है, आप सिंपल वर्ड्स में प्लानिंग, आपने बिजनेस स्टडीज में भी प्लानिंग पढ़ लिया होगा. प्लानिंग इज बेसिकली यू नो टुडेज प्रोजेक्शन ऑफ टुमारोज एक्टिविटी. आपको कल क्या करना है उसके लिए आपको आज प्लान करना है. आपने, आप में से कुछ बच्चों ने अपना करियर प्लान किया होगा, ठीक है. आप लोगों ने अपना एक शेड्यूल प्लान किया होगा. आपने अपना हॉलीडेज किस तरह से स्पेंड करनी है वो प्लान किया होगा. तो जब भी आप प्लानिंग करते हैं बेटे, सबसे पहली बात, जब आपने लेटर से हॉलीडेज का शेड्यूल प्लान किया, तो फर्स्ट थिंग विच यू विल सी इज हाउ मेनी हॉलीडेज यू विल बी हैविंग विद योरसेल्फ. सेट यू आर हैविंग 20 हॉलीडेज, सो यू विल मेक योर शेड्यूल अकॉर्डिंगली. आप 20 डेज का ही शेड्यूल बनाओगे, आप 25 दिन का शेड्यूल नहीं बना सकते, ठीक है. सो hence we have explained keeping in view country's available resources. ठीक है, तो क्या किया जाता है प्लानिंग में? आपके पास 20 हॉलीडेज हैं, आपने देखा आपने टारगेट क्या अचीव करना है, व्हाट इज योर टारगेट और ऑब्जेक्टिव. यू हैव सर्टन यू नो ऑब्जेक्टिव और टारगेट. लेट अस से इसके बाद आपके एग्जाम्स होने हैं, तो आपका टारगेट है कि आपने इस बार एग्जाम्स में 90% मार्क्स लेके आने हैं, ठीक है. तो इस टारगेट को अचीव करना है आपने विदिन अ स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम अचीव करना है, कीपिंग इन माइंड कंट्रीज अवेलेबल रिसोर्सेज अचीव करना है, ठीक है. ये सारी टेक्निक जो आप फॉलो कर रहे हैं या एक मेथड फॉलो कर रहे हैं, इस मेथड को कहा जाता है प्लानिंग, ठीक है. ये आप अपने पर्सनल लेवल पे कर रहे हैं, लेकिन अगर हम एक इकोनॉमी की बात करें तो बेटे जिस तरह से आप अपने लिए अपनी प्लानिंग करते हो, यानी आप अपना टारगेट सेट करते हो और उस टारगेट को यू नो विद इन अ स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम अटेन करने के लिए सारे एफर्ट्स पुट इन करते हो, अब इकोनॉमी के लिए ये सारे ऑब्जेक्टिव्स कौन सेट करेगा? वो करती है सेंट्रल प्लान्ड अथॉरिटी, ठीक है. एक सेंट्रल, जो भी कंट्री इकोनॉमिक प्लानिंग अडॉप्ट करती है वो एक बॉडी बनाती है जिसको हम सेंट्रल प्लानिंग अथॉरिटी कहते हैं. ये एक जेनरिक नेम है, हर कंट्री की प्लानिंग अथॉरिटी का नाम अलग हो सकता है. जैसे इंडिया में प्लानिंग कमीशन, ठीक है, 2013 तक प्लानिंग कमीशन वॉज एक्टिंग इन द रोल ऑफ सेंट्रली प्लान्ड अथॉरिटी. नाउ इट द रोल ऑफ दिस हैज सेंट्रल प्लान अथॉरिटी इज बीन शिफ्टेड टू नीति आयोग. You must have heard of it. Planning Commission को rename करके उसको नीति आयोग का नाम दे दिया गया है. सिर्फ नाम ही नहीं change हुआ बेटे, इसका पूरा structure change हुआ है. ये हम बाद में discuss करेंगे, अभी हम सिर्फ economic planning की बात करते हैं. तो बेटे ये वो technique है जिसमें central plan authority seeks to achieve, कोशिश करती है कि अपने objectives और targets को within a specified period of time achieve कर सके. और ये जो ऑब्जेक्टिव्स हैं दैट इट हैज मेड और सेट कीपिंग इन माइंड द कंट्रीज अवेलेबल रिसोर्सेज. क्लियर? सो दिस इज प्लानिंग, अ टेक्निक इन विच द सेंट्रल प्लान अथॉरिटी सीक्स टू अचीव द डेफिनेट ऑब्जेक्टिव्स, डेफिनेट टारगेट्स विद इन अ स्पेसिफाइड पीरियड ऑफ टाइम, कीपिंग इन माइंड और कीपिंग इन व्यू द अवेलेबल रिसोर्सेज ऑफ द कंट्री. क्लियर? यहां तक बेटे किसी को डाउट? यू कैन आस्क. इकोनॉमिक प्लानिंग का मीनिंग पता चल गया? सो आई कैन एक्सप्लेन टू टिल दिस वंस मोर कि जब हमने इंडिपेंडेंस के टाइम पे जो हमने इकोनॉमी इनहेरिट की, दैट वाज अ शैटर्ड इकोनॉमी. So now the
purpose before us was to rebuild, reconstruct that shattered economy. For that, we adopted the technique of planning. What is planning? Planning is a technique by which a centrally planned economy seeks to achieve the objectives or targets within a specified period of time, keeping in view the country's available resources. Okay? So now let us discuss the various types of economic system. ही करेंगे बेटे, ठीक है, रेस्ट वी विल